अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हम सिरप कोरेक्स डी के बारे में बात करेंगे। इंट्रोडक्शन। एक्चुअली कोरेक्स डी एक कफ सिरप है जिसे हम कफ ट्रीटमेंट में इस्तेमाल करते हैं। कोरेक्स डी में डी डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन को इंडिकेट करता है। ये सिरप स्पेशली ड्राई कफ के ट्रीटमेंट में इस्तेमाल किया जाता है। बेसिकली हम मेडिकल लैंग्वेज में कफ को 2 टाइप्स में डिवाइड करते हैं। प्रोडक्टिव कफ जिसे हम बलगमी खांसी कहते हैं। नंबर 2 पे नॉन प्रोडक्टिव कफ जिसे हम ड्राई कफ या खुश खांसी कहते हैं। कोरेक्स डी को हमेशा ड्राई कफ में यूज़ किया जाता है। जो बलगमी खांसी होती है उसमें कोरेक्स डी को इस्तेमाल नहीं करते। कोरेक्स डी फाइजर फार्मा की प्रोडक्ट है। फाइजर एक मल्टीनेशनल कंपनी है। कंपोजिशन, अब हम इसकी कंपोजिशन की बात करें तो इसमें 2 मेन साल्ट्स मौजूद हैं। डाइफेनहाइड्रामीन, नंबर 2 डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन। डाइफेनहाइड्रामीन एक एंटीहिस्टामिनिक एंड एंटी एलर्जिक मेडिसन है। ये नाक की बंदिश, नाक से पानी बहना, आंखों से पानी बहना, गले में खराश, गले में सोजन, गले में दर्द, मीन्स के जो कॉमन कोल्ड की सिम्टम्स हैं उनको ट्रीट करने में डाइफेनहाइड्रामीन यूज़ किया जाता है। इसके अलावा अगर स्किन पर एलर्जी की वजह से रैशेज वगैरह हो जाएं तो ऐसी सूरत में भी आप डाइफेनहाइड्रामीन का इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर 2 डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन। अब हम डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन की बात करें तो ये एक कफ डिप्रेसेंट मेडिसन है। हमारे ब्रेन में एक CTZ सेंटर मौजूद है जिसे हम कीमो रिसेप्टर ट्रिगर जोन कहते हैं। ये हमारी कफ को डील कर रहा होता है, मतलब कफ इस सेंटर के एक्टिव होने की वजह से हमें ड्राई कफ हो रहा होता है। तो जब हम डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन इस्तेमाल करते हैं तो वो इस सेंटर को जाके ब्लॉक कर देता है और जो हमें खांसी बार बार हो रही होती है उससे हमें रिलीफ मिलता है। कोरेक्स डी का इस्तेमाल हम सिर्फ और सिर्फ ड्राई कफ में कर सकते हैं। प्रोडक्टिव और अस्थमिक कफ में अगर हम इसका इस्तेमाल करेंगे तो ये हमें नुकसान पहुंचाएगा। वो कैसे? अगर प्रोडक्टिव कफ है, आपकी छाती पे रेशा जमा हुआ है और डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन ने तो जाकर CTZ को ब्लॉक कर देना है। जब CTZ को ब्लॉक करेंगे तो आपको कफ होगी नहीं। जब आपको कफ होगी नहीं तो आपका रेशा एक्सपेल कैसे होगा, बाहर कैसे निकलेगा? और जब बाहर निकलेगा ही नहीं तो आपको ज़ाहिर बात है वो नुकसान देगा। इस वजह से आपने प्रोडक्टिव कफ में डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन का यूज़ कभी भी नहीं करना। उसमें आपको एक्सपेक्टोरेंट चाहिए होता है, जैसे अमोनियम क्लोराइड है, मेंथोल वगैरह है। तो इन चीज़ों को यूज़ आप प्रोडक्टिव कफ में कर सकते हैं। अस्थमिक कफ में आपको ब्रोंकोडायलेटर चाहिए होता है, जैसे आपका एसिफाइलिन है। तो ये आपके ब्रोंकोडायलेटर है, आपके ब्रोंकाई को डायलेट कराते हैं, फैलाते हैं और आपके जो बलगम जमी होती है उसको एक्सपेल आउट करने में भी मदद करते हैं। साइड इफ़ेक्ट्स, अब हम इसके साइड इफ़ेक्ट्स की बात करें तो ड्राइनेस ऑफ माउथ, मुंह का खुश्क हो जाना, डिजीनेस, आपको गनूदगी, चक्कर वगैरह आना, उसके बाद वॉमिटिंग, मतली वगैरह हो सकती है। कंट्राइंडिकेशन की बात करें तो प्रेगनेंसी में ये कंट्राइंडिकेटेड है। आप कोरेक्स डी जो है या हाइड्रोलिन DM है या पैसिफिक DM है, तो ये सिरप आप जो है ना वो प्रेगनेंसी में इस्तेमाल नहीं कर सकते। डोज की बात करें तो अगर 12 साल या 12 साल से बड़ा है तो वो 5 से 10 ml दिन में 3 मरतबा यूज़ कर सकता है। और अगर 6 से 12 साल का कोई बच्चा है तो वो 3 से 4 ml डेली बेस पर यूज़ कर सकते। तो ये थी आज की वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो। अल्लाह हाफिज़।